मिट्ठू समझदार है ना, कोई शरारत नहीं करनी मेरे पुत्र ने, ठीक है? अच्छा बेटा है, गुड बॉय। आप टीवी देखो ना, आपने अपनी पसंद का नहीं लगाया है, देखो क्या लगाया है, आप देखो क्या, देखो आपने सारी जगह पानी पानी गिराया, मैं फिसल भी सकती हूँ, आप भी फिसल सकते हो। ऊपर नहीं जाना है, ऊपर मोंकी है। मिट्ठू, मिट्ठू कुछ खाएगा? क्या खाएगा मिट्ठू? हर्षल इधर आ जाओ। मिट्ठू ये ले बिस्किट, मिट्ठू, मिट्ठू ये ले, खा ले। मिट्ठू खाएगा? ये ले मिट्ठू, खा ले। देख क्या लेके आई मैं मिट्ठू के लिए, खा ले। हर्षल बैठ जा टिक के। मिट्ठू खा ले। पानी पिएगा मिट्ठू? पानी, पानी। पानी पी लो मिट्ठू, पानी पियो, ले लो, खा लो। मिट्ठू खा ले, खा ले। भूख लगी है मिट्ठू को, खा ले, खा ले। क्या खाना है मिट्ठू ने? कुछ खाना है? नाराज है मिट्ठू? एक्चुअली ये नाराज हो गया मिट्ठू, क्या हो गया? पसंद नहीं आया मिट्ठू को? हर्षल मिट्ठू को बिस्किट नहीं पसंद आए, अमरूद लेके आ। हाँ मैंने किचन में रखा है, काट के ना लेके आ, वो खाएगा ही। इसको बिस्किट नहीं पसंद आए, नमकीन नहीं पसंद आ रही है मिट्ठू को। फिर क्या खाएगा मिट्ठू? मीठा, मीठी चीज खाएगा मिट्ठू। मिट्ठू मीठा खाएगा, लेके आओ। वेरी गुड। ये लो मिट्ठू, ये ले लो, फिर ये खा लो। क्या खाएगा मिट्ठू? तेरे हाथ से खाएगा, देख ले। आराम से दे, आराम से, फेंकना नहीं है, प्यार से। मिट्ठू खा ले मिट्ठू, ये ले और खा ले। क्या खाना है मिट्ठू ने? नाराज हो गया पुत्र वो। हाँ आपने स्कूल से आके उससे बातें नहीं करी ना मिट्ठू से, तो वो नाराज है। मिट्ठू बात कर ले उससे, वो नाराज है कि हर्षल मेरे से बात। इधर से करे, उधर से आके। नो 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 बेटा,
खा ले मिट्टू, ये ले बिस्किट खा ले, ये ले मिट्टू खा ले। वेरी गुड, प्यार से तो दे रही हूँ मिट्टू, प्यार से दे रही हूँ मैं, खा ले खा ले मिट्टू, खा ले मिट्टू। क्या हुआ मिट्टू को, क्या हो गया मिट्टू को, है नाराज हो गया है, क्या हो गया मिट्टू को, खा ले खा ले खा ले खा ले, ये ले खा ले, नाराज है मिट्टू। चलिए बड़ा खा ले, बड़ा वाला बिस्किट। गुस्सा हो गया हर्षिल मिट्टू, गुस्सा नहीं करना मेरे पुत्र, नहाना है मिट्टू ने, गर्मी हो गई है, नहला देती हूँ है ना, नहला देती हूँ मिट्टू को, खा ले, ये भी खा ले खा ले खा ले खा ले खा ले, जो मर्जी खा ले तू, अभी नहलाती हूँ तुझे। हर्षिल मिट्टू कहते मैंने नहाना है, गर्मी लग रही है उसको, चल मिट्टू ने नहला देती हूँ ना। खा ले मिट्टू, खा ले खा ले खा ले मिट्टू, मिट्टू नाराज नहीं होते। मिट्टू एक बार मिट्टू तो बोल दे, गुस्सा क्यों कर रहा है मिट्टू, मिट्टू भी बोल दे। मिट्टू हर्षिल को बुलाना, आवाज लगा मिट्टू हर्षिल को, मिट्टू हर्षिल को आवाज लगा, बोल हर्षिल हर्षिल, मिट्टू हर्षिल को बुला ले। क्या हुआ, नो बेटा, उसको गुस्सा आ रहा है अभी, उसको वो करने दे ना, गुस्सा आया हुआ है, नाराज हो गया वो कि हर्षिल बात नहीं कर रहा है प्यार से, सामने वो देख देख रहा है तुम्हें, अच्छे से प्यार से बात कर उससे, उधर से कर ले, गुस्सा आ रहा है उसको, गुस्सा आ रहा है अभी, वो देख कहता तूने मेरे से बात नहीं करी जब स्कूल से आया, खुद पार्टी कर ली, उसको कुछ दिया नहीं खाने को, बातें कर ले, अब वो तेरे से बात करना चाहता है। नो, पूछ ले क्या चाहिए मिट्टू को, चिप्स नहीं खाएगा वो, चिप्स नहीं खाएगा वो, देख